वालेकुम दोस्तों कैसे हो आप ठीक ठाक हो इस वीडियो में इस सीलिंग फ़ैन को मैं रिपेयर करके आपको दिखाने वाला हूं इसको रिपेयर करते हैं ये चल नहीं रहा जैसे कि मैं आपको ये चक्कर आके दिखाता हूं इसे मैं सीरीज़ में लगाता हूं ये देखें ये चल नहीं रहा ठीक है और सीरीज़ बल्ब देखें तो ये देखें हल्का सा रोशन हो रहा है तो और पंखा घूम नहीं रहा ये बगैर खर्चे के मैं इसको रिपेयर करूँगा तो ये मोटर की वैंडिंग का मसला होगा इसका मैं कैपेसिटर चेक कर लूँ इस कैपेसिटर के दोनों तारों को हाथ नहीं लगाना इससे पहले कि हम इसे डिस्चार्ज कर लें इसमें उम्मीद है करंट होगा ये भी चेक कर लेते हैं ये देखें दोस्तों कितना स्पार्क हुआ है कैपेसिटर में करंट स्टोर था जिस वजह से कि इसकी मोटर में मसला है अब मैं ये वायर जो है इसकी अलहदा कर लूँ और फिर मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ लास्ट में एक वायर जो इसकी मिस है या रनिंग की या स्टार्टिंग की ये दोबारा सीरीज़ में शू लगा कर इसे मैं चेक करता हूँ दोस्तों ये बिल्कुल आसानी से आप रिपेयर कर सकते हैं अगर इस तरह का मसला हो तो ये देखें ये लीड बोल रही है और इस लीड में करंट नहीं आ रहा है ये देखें इसकी तीन लीडें होती हैं इस लीड में करंट बिल्कुल नहीं आ रहा है। जैसा कि मैंने आपको बताया था इस लीड में आ रहा है और ये पंखा शार्ट भी है ये देखें इस बॉडी के साथ मैं लगाता हूँ तो ये शार्टिज भी करता है ये देखें ठीक है ये फुल शार्ट है ये आपको मैं रिपेयर करके दिखाता हूँ बिल्कुल आसानी से रिपेयर हो जाएगा कोई खर्चा करने की ज़रूरत नहीं है और पंखे की स्पीड भी कम नहीं होगी अच्छी स्पीड भी होगी इस तरह इसको हाथ के साथ खोल रहे हैं इस जो प्लेट को इस प्लेट को खोलने के बाद यहाँ मैं एक पुलर लगाऊंगा और पुलर लगाने से पहले पेज भी ओपन करने हैं इसके दोस्तों बहुत अच्छी अच्छी वीडियो मेरे चैनल पर मिलती हैं जो कि बहुत बेहतरीन तरीके से मैं आपको इन चीज़ों के बारे में मालूम देता हूँ ये पुलर मार्केट्स में ऐसे मिल जाता है ये मुख्तलिफ़ किस्म के साइज़ की गोटीज होती हैं ये यह यहाँ मैं एक फ़िक्स करता हूँ जो इसके साइज़ के हिसाब से है और ये इसके ऊपर वाले पेज लास्ट में पहले ओपन करने हैं तो मैं ये पहले पेज ओपन कर लूँ इसके और उसके बाद फिर कूलर के साथ इस पंखे को ओपन करना है दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या आप चाहते हैं कि फिर आइंदा और भी मज़ीद इस तरह की वीडियो आप देखें तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को आल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लें ताकि हम दोबारा भी मिलते रहें और आपको अच्छी अच्छी वीडियोस दिखाते रहें अब दोस्तों ये देखें ये गोठी यहां इस यहाँ इस तरफ मैंने फ़िट कर लेनी है जो इसके साइज़ के हिसाब से अच्छी तरह इसे टाइट कर लेना है और टाइट करने के बाद इसके ऊपर जैसे भी मैं इसका वो राड जो है पुलर इसमें लगा कर घुमाऊँगा ये बहुत आसानी से ओपन हो जाता है देसी तरीके से पंखे के टूटने का खतरा होता है इससे ये बहुत आराम से पंखा ओपन हो जाता है ये देखें दोस्तों इसे मैंने आराम से ओपन कर लिया है बिना किसी नुकसान के और फिर पुलर निकाल लूँगा पहले फिर आपको पंखे का ज़्यादा कराते हैं पंखे में मसला क्या है ये गोट मैं संभाल लेता हूँ ताकि गुम ना हो इसके ऊपर ही लगा कर रख देते हैं और अब इसकी वाइंडिंग पर नज़र दोहराएँ तो ये देखें एक कॉइल जो जल गया हुआ है और ये बाकी कॉइल ठीक हैं और ये वाला एक कोईल जो है ये ख़राब हो चुका है जल चुका है तो अब मैं इसको नया डालने के बगैर ही रिपेयर करूँगा वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें अगर वीडियो को मिस कर देंगे तो आप इसको अच्छी तरह समझ नहीं आएगी अब इसके पेज को ओपन करते हैं ओपन करके फिर ये बैंडिंग बाहर निकालते हैं ये टीप आना जो ये मैंने ये राड हमने बैरेंग के ऊपर रखना है ताकि ये टापा जो नीचे है इसका कॉलर ये टूट ना जाए बैरन के साथ जो कॉलर होती है वहाँ रखनी है इसको ये देखें जी जैसे नीचे आ गया है आराम से इसे आप खोल के बाहर निकालते हैं मोटर को कनेक्शन वगैरह मैंने सारे ओपन कर लिए थे अब ये देखें जी जहाँ स्पार्क हुआ है सबसे पहले तो मैं यहाँ सफाई करूँगा सफाई करके फिर ये वायर्स काट दूँगा ये जो कनेक्शन हुए हैं ये निकाल कर फिर नए सिरे से इसके कनेक्शन करेंगे और यहाँ अगर आप देखें तो एक कोईल तो बिल्कुल जल गया है और दूसरा कोईल हीटअप हुआ है काफ़ी रंग उसका भी चेंज हो गया जल गया हुआ तकरीबन इसे रिपेयर करते हैं हम ये देखना कुछ खर्चा भी नहीं आएगा और पंखा जो हमारा ये भी अच्छा चलेगा ये कॉपर में बाइंडिंग है यहाँ दोस्तों जो जला हुआ कवाल है इसका मैंने कनेक्शन ख़त्म कर दिया है और बाकी जो वायर्स बची हैं हमारे इनकी स्टार्टिंग की ये अंदर स्टार्टिंग का कोईल है ये मैं साफ कर रहा हूँ साफ करने के बाद इसे मैं सीरीज के साथ चेक करूँगा और देखते हैं इसकी शार्टिज इन खत्म हो गई होगी जो कोयल जल गया है वही शार्ट था यकीन अब सीरीज लेते हैं सीरीज के साथ इसको चेक करते हैं ये एक सीरीज मैंने बॉडी के साथ लगा दिया लोहे के साथ और दूसरी ये देखें ये जुला हुए कोयल के ऊपर लगाया तो जाए वो जो जो दूसरे कोयल हैं उनके ऊपर लगा रहा हूँ बिल्कुल ए वन है ठीक है इसका मतलब जो कोयल जल चुका है वही शार्ट था बॉडी के साथ अब इसका कनेक्शन मैंने दूसरे कोयलों के साथ ख़त्म कर दिया और उसके साथ जो दूसरा कोायल है हीट हुआ है वो भी ख़त्म कर दिया है अब बाकी चार कोईल हैं स्टार्टिंग के यही काम करेंगे और इनका कनेक्शन किस तरह होना है ये मैं आपको दिखाता हूँ ये देखें जैसे मैंने कनेक्शन किए हैं ये अगर देखें आप तो ये थोड़ा सा वासे ये भी जला हुआ है ये भी जला हुआ है और यहाँ ये जो साफ वायर है यहाँ से मैंने कनेक्शन लिया है इसका ये देखें ठीक है एक वायर इधर लगाई है और दूसरी रनिंग के साथ ये देखें रनिंग के जो दूसरे साइड पे सिरा उसके साथ मिला दी ये कॉमन बन गई है हमारी ये कॉमन वायर बाहर चली गई है और ये देखें ये एक रनिंग का दूसरा कनेक्शन है ये यहाँ गया बाहर और ये स्टार्टिंग का भी बाहर ठीक है ये हमारे ये तीनों वायर्स बाहर आ गए हैं आप सीरीज़ के साथ आपको चेक करवाते हैं अगर दोस्तों ये कनेक्शन का पता ना चले तो आप वीडियो को रोक कर भी देख सकते हैं समझ सकते हैं बहुत आसान से कनेक्शन है और इसे मैं बंद करता हूँ बंद करके फिर आपको चला कर दिखाता हूँ इसकी स्पीड में ज़्यादा फ़र्क नहीं होगा मामूली सा फ़र्क पड़ा ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा क्योंकि ये स्टार्टिंग के कोयल थे रनिंग के कोयल नहीं थे ये अब दोस्तों इसको अच्छी तरह फिट कर लेना है जैसे कि मेरी और वीडियोस भी हैं जिसमें फ़िटिंग का तरीका कहा रहा है यहाँ भी मैं आपको दिखा रहा हूँ किस तरह इसको फिट किया जाता है और दोस्तों ये पंखा तो फिट कर दिया मैंने इसके कनेक्शन भी कर दिए हैं ये कनेक्शन आपको मैं दिखाता भी हूँ किस तरह किए हैं कैपेसिटर के और इसकी ये वीडियो भी मौजूद है मेरी चैनल पर इसको भी ज़रूर देखें तो ये देखें अभी पंखा मैं हाथ में पकड़ा है कोई शॉर्ट सर्किट भी नहीं है और ये चल रहा है जे मैं आपको दिखाता हूँ इसकी शार्टेज भी कैसे मैंने चेक की है फिर इसको मैंने फिट किया है अब यहाँ इसके कनेक्शन देख लें ये दो रेड वायर हैं और एक ब्लैक वायर है ये दोनों रेड वायर जो हैं इनको मैं कैपेसिटर के साथ लगाऊंगा क्योंकि एक रनिंग की वायर होती है और एक स्टार्टिंग की जो एक अलहदा रंग की होती है वो कॉमन कहलाती है अब ये देखें ना एक साइड पे मैंने कैपेसिटर के एक वायर लगा दी है रेड और दूसरी तरफ दूसरी रेड वायर इसी तरह आपने भी लगा लेनी है कोई भी पंखा हो उसमें अगर रेड वायर कॉमन होगी तो ब्लैक वायर दो वायरस होगी रनिंग स्टार्टिंग वो कैपेसिटर के साथ लग जाएंगी दोस्तों ये देखें वायर मैंने सीरीज में लगाने लगा हूँ और इसकी हम कनेक्शन चेक करता हूँ शॉर्टेज भी ये देखें एक मैंने कॉमन पे रखी है और बॉडी के साथ लगा रहा हूँ कोई शॉर्टेज नहीं है ठीक है इधर लगाया तो ये देखें घूम गया ठीक है अगर कैपेसिटर के ऊपर लगाएंगे ये थी दोस्तों मेरी आज की वीडियो यकीन आपके लिए बहुत मुफीद होगी मुझे कमेंट में ज़रूर बताएं ये वीडियो कैसी है और अगर अच्छी है तो इसे लाइक भी ज़रूर कर दें फिर मिलेंगे नई वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़